एक दिन एक प्यारी सी गाय जंगल में घूम रही थी। चलते चलते उसे एक खाली जगह दिखी। उसने सोचा, क्यों न यहाँ कुछ अच्छा उगाया जाए। गाय ने मिट्टी खोदी और वहां एक छोटा सा केले का पौधा लगा दिया। इतने में उसका मजाकिया दोस्त भालू खच्चन वहां आ गया। उसने हंसकर कहा, अरे वाह, आज तो तुम किसान बनी हुई हो। दोनों मिलकर पौधे को पानी देने लगे। थोड़ी ही देर में पौधा बड़ा होकर केला का पेड़ बन गया और उस पर पीले पीले मीठे केले उगाए। गाय और भालू खुशी खुशी केले खाते हुए बोले, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है।